सो फ्रेंड्स रेडी हो जाइए, आज होने वाला है सोनी MSC V41D वर्सेस सोनी MSC V21D के बीच में आउटडोर बैटल ग्राउंड। दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में जानना होगा तो मैंने दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियो दे रखी है। सो मैं दोनों मॉडल्स के अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर देख लीजिएगा। एंड दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स में से कोई सा भी मॉडल परचेस करना होगा तो डेफिनेटली आप पीसी मीडिया से परचेस कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में पीसी मीडिया का कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा। जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है कि हमारे चैनल पे जल्दी 100K सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाले हैं। सो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया है तो यार जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको नई नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। एंड दोस्तों अगर आपको इन दोनों मॉडल्स के साउंड को और डिटेल में जानना है तो जरूर से आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम की आईडी का लिंक दे दूंगा। सो वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपने आउटडोर बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। सो देख लीजिए दोस्तों, हमने सेम फोन से अपने दोनों सिस्टम को कनेक्ट कर लिया है। दोस्तों ये चीज मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि रिजल्ट बिल्कुल फेयर रहे। एंड प्लीज आप अपने हेडफोन्स का यूज करिएगा, तभी आपको साउंड क्वालिटी का पता लग पाएगा। राउंड 1। वो दौर था कुछ ऐसा, वो वक्त था अजीब, जब ये लगा था लगने कि खोटा है नसीब, तब मिला YouTube और खुद में गया था लगा मौत थी करीब। वो दौर था कुछ ऐसा, वो वक्त था अजीब, जब ये लगा था लगने कि खोटा है नसीब, तब मिला YouTube और खुद में राउंड 2। Round 3.
तो दोस्तों कैसी लगी आपको साउंड क्वालिटी दोनों मॉडल्स की, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब तो मेरे को भी लगता नहीं कि यार अपना लाइव एक्सपीरियंस शेयर करने की ज़रूरत है। एंड आप सबको पता है यार कि क्लियर विनर कौन सा मॉडल है। तो दोस्तों इसमें तो कोई मतलब डाउट ही नहीं है, हमारा सोनी MSC V41D क्लियर विनर है। बट दोस्तों मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहता हूँ, अगर दोस्तों आपका बजट जैसे कि 21D को परचेज़ करने का है, बट अगर आपका थोड़ा सा बजट बढ़ सकता है एंड आपको ऐसा सिस्टम चाहिए जो आउटडोर पे काफ़ी तगड़ा परफॉर्मेंस दे, तो मेरे हिसाब से यार दोस्तों आपको 21D को वहाँ पे नहीं परचेज़ करना चाहिए। क्योंकि 21D में दोस्तों साउंड क्वालिटी तो बहुत अच्छी है, लाउडनेस भी बढ़िया है, बट आउटडोर में दोस्तों थोड़ी सी हमें कम लगती है अगर हम कंपेयर करते हैं थोड़े बड़े मॉडल से। सो अगर आपका बजट बढ़ सकता है तो डेफिनेटली आप 41D को परचेज़ करिएगा। वैसे तो आप 41D आता नहीं है, 42D आता है, तो दोस्तों उस मॉडल को परचेज़ करिएगा, काफ़ी तगड़ा है, उस पर हमें काफ़ी तगड़ी साउंड क्वालिटी मिलती है। जैसा कि आप सबको पता है हमने उस मॉडल का भी साउंड टेस्ट डाला हुआ है। सो उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि 42D भी काफ़ी बेटर ऑप्शन है। बट अगर आपका बजट 21D का है तो दोस्तों यार आप उस समय पे तो 21D को भी परचेज़ कर सकते हैं, वो भी एक काफ़ी बेटर ऑप्शन है, काफ़ी अच्छी लाउडनेस के साथ हमें 21D मिलता है एंड साउंड क्वालिटी भी दोस्तों काफ़ी बढ़िया है। सो इस वीडियो का मतलब मेरा पर्पस यही था कि दोस्तों अगर आपका बजट बढ़ सकता है एंड आप आउटडोर के लिए कोई बढ़िया पार्टी स्पीकर परचेज़ करने की सोच रहे हैं एंड आपकी डिमांड पे सोनी के ही मॉडल्स हैं, तो डेफिनेटली आप सोनी के बड़े मॉडल्स यानी कि 42D या 72D को परचेज़ करिए या 82D को परचेज़ करिए। सारे हाई रेंज मॉडल हैं एंड सभी में साउंड आउटपुट काफ़ी बढ़िया मिलता है। तो दोस्तों यार आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो यार प्लीज़ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।